मैं अपने मास्टर केज के बर्ड्स के लिए जो पौधे लगा रहा हूँ उनके अंदर से एक पौधा मैंने कल लगाया और आज मौसम की खराबी की वजह से मुझे ये पौधा मास्टर केज के अंदर ही रखना पड़ा। इस छोटे से पौधे को मुझे लगाए हुए अभी 24 घंटे भी नहीं गुजरे थे, लेकिन पीछे मौसम काफी खराब है और मुझे लग रहा है कि आज रात बारिश भी हो जाएगी। इसकी सेफ्टी के लिए मैं इसको मास्टर केज के अंदर तो रख ही देता हूँ, लेकिन फिर मेरे जहन में एकदम से आता है कि हमारे जो छोटे पैरट जिस तरह के लव बर्ड, बजीज और कॉकटेल्स वगैरह वो तो इसका कुछ भी नहीं। इसी वजह से मैं दोबारा बाहर जाकर एक टोकरा लेकर आता हूँ और देखना शुरू हो जाता हूँ कि ये पौधा कहाँ ठीक है। जगह देखने के बाद मुझे एक जगह सूटेबल लगती है और वहां पर मैं इस पौधे को शिफ्ट कर देता हूँ और ऊपर टोकरा रख देता हूँ। और अब कल सुबह जैसे ही मौसम ठीक होगा तो मैं इस प्लांट को वापस बाहर शिफ्ट कर दूंगा। बाकी रात तक के लिए मैं अपने परिंदों को समझा कर जाता हूँ कि फिलहाल हमारे पौधे को कुछ नहीं करना।